दिमाग खराब करके रखा है। पता नहीं कहाँ से मेरे पल्ले पड़ गई है। हे भगवान, अब मैं क्या करूं? अब गूगल से पूछता हूँ। हे गूगल, पत्नी को वश में करने के लिए क्या करें? अकॉर्डिंग टू हरिभूमि, पत्नी को वश में करने के लिए हल्दी, घी, सरसों, पान और गौमूत्र से बने लेप को पत्नी के शरीर पर लगाने से वह वश में आ जाती है। ध्यान रहे कि ऐसा करते समय पत्नी को इसका जरा भी एहसास नहीं होना चाहिए कि आपके द्वारा किया जाने वाला कार्य उसे वश में करने के लिए किया जा रहा है।